Assalamualaikum. मेरा नाम है आप सब ठीक होंगे। हम आज नया ब्लॉग शुरू करने लगे हैं। ये आप देख रहे हैं हम खाना जो बनाएंगे और चूजों को उनके मामा को बना के बेटा को भी खिलाएंगे। आ जाओ खाओ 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 वो देखो वो क्या पड़ा, वो ठंडा है। क्या नींद को उठाओ। अरे मुझे ने अंडा दिया था, नहीं दिया अंडा। ये हम लोग गोश्त के बच्चे खाएंगे, गोश्त के बच्चे अंडे जाकर खाते हैं। ये गोश्त के बच्चे ये तो बहुत तेज हो गया। बैठे हैं खाना रख दिए हमने खाना। अब इसको हम बाहर करेंगे। ये भाई ये तो बहुत तेज हो गया, बहुत ही तेज, बहुत ही तेज हो गया, बहुत ही तेज, बहुत ही तेज है। तो वो वापस आ जाए, आप वापस तोते खाते हैं। अभी हम खोल के खाते हैं। आपको देखो अंदर जाके जल्दी से बंद करते हैं। इधर हमने इनको खाना डाला और पानी ये इसका है पूरा पूरा कर। अब एक और ला दीजिए हम लोग। चलो जाएंगे ना, ऊपर आ जाएंगे और हम आगे जाएंगे। खेलने बड़ा मजा है। कितना साथ खेले हैं सुपर फ्राई आज पर क्या थोड़ा तुम लोग जाओ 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 जाओ, आप भी जाओ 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 डालना चाहते हैं। अब मैं जाऊँ
चूहे आ गया। अब हम इधर से स्टार्ट करेंगे। ये में बोल